फ्रेंड्स, मैंने खरीदी थी एक स्लाइम। वो ब्लू या फिर पर्पल कलर की थी। मुझे तो बहुत अच्छी लगी। मैंने उसके अंदर ग्लिटर मिक्स किया और इसको डेकोरेट किया। ये है वो डेकोरेशन, मजाक कर रहे हो। ये है वो डेकोरेशन। ओके फ्रेंड, मैं इसको ओपन करने वाली हूँ। निकल गया फ्रेंड, देखिए। फेस मास्क। अरे भाई, बालों पे चिपक गए तो जब तक बालों से निकाल लो। लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब।